हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बच्चों में खांसी को कैसे ठीक किया जा सकता है। तो खांसी के लिए बच्चों के लिए सबसे बेस्ट सिरप जो होता है एम्ब्रोडिल एलेक्स के नाम से आता है। इसको अरेस्टो कंपनी बनाती है और ये बहुत ही बढ़िया सिरप होता है बच्चों में खांसी के लिए, क्योंकि इसके अंदर जो साल्ट होती है दोस्तों, लिवोसैल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड और ग्वामफिसिन होती है। और ये तीनों साल्ट इतनी बढ़िया होती हैं जो खांसी, चाहे बच्चों के अंदर गीली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे मलगम वाली खांसी हो, फेफड़ों में जकड़न हो रही हो, तो इन सभी समस्याओं में बच्चे के फेफड़ों से संबंधित जितनी भी इन्फेक्शन के दौरान आती है खांसी, उस खांसी को ठीक करने के लिए एम्ब्रोडिल एलेक्स सिरप सबसे अच्छा सिरप होता है। तो आप भी अपने बच्चों के लिए यूज कर सकते हैं अगर किसी भी प्रकार की खांसी बच्चों को हो रही है तो।